अब ये कौन है? अरे अंकल आप पागल हो क्या? अबे यार ये पागल तो यस यस भी बोल रहा है। ग्रैनी, ग्रैंडपा। अरे क्या हो गया तुझसे बेटा? अरे ग्रैनी बाहर में ना कोई मोटा आदमी आया है और कब से ये कर रहा है ड्रर डोप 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 डोप। अरे सच्ची में? अरे हाँ ग्रैनी, भैंस की पूछ, मैं तो इसका बहुत बड़ा फैन हूँ। मेरा मोटा भाई आ गया, मेरा मोटा भाई आ गया। चल रहा है मोटा, नाच के दिखा। यस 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 यस।